everyone. How are you all? Hope you all are doing great. Today we will start chapter number 4 of our social study book. आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम start करने वाले हैं chapter number 4. और chapter number 4 का नाम आपको पता है क्या है? Name क्या है? Clothes. Clothes means जो कपड़े हम पहनते हैं. Clothes we wear. So आप कौन-कौन से clothes पहनते हो घर में? आप वैसे घर में क्या पहनते हो? स्कर्ट भी पहनते हो, फ्रॉक पहनते हो. इफ यू आर अ गर्ल, यू वेयर फ्रॉक, यू वेयर स्कर्ट, टी शर्ट, जीन्स. और बॉयज होते हैं तो शॉर्ट्स, जीन्स, टी शर्ट, शर्ट, पैंट पहनते हो आप. तो लेट अस सी व्हाट इज गिवन इन आवर चैप्टर. अनु, Le and Zoya are three friends. This is just a warm-up activity for us. Here is a puzzle for you to solve. Anu, Le and Zoya are three friends. They are gone on a vacation. Anu went to the beach. It was very warm there. Le went to the hills. It is very cold. Zoya went to a rainy place when it rained, where it rained all day. Now look at the pictures of the three friends. Can you guess who is Anu, who is Lee and who is Zoya? Write their names below the picture. So now यहाँ पे उनका description दिया है कि they went for the vacation. Vacation means घूमने गए थे. तो जब वो घूमने गए हैं तो कहाँ कहाँ पे गए हैं उसका भी description दिया है कि Anu कहाँ पे गई है? Beach पे. She went on a beach. So this is Anu. This girl is Anu because she is wearing the clothes which we wear on beach. बीच पे हम ऐसे ही कपड़े पहनते हैं ना, शॉर्ट्स, टी शर्ट, कैप. धूप होती तो कैप पहनते, हैट पहनते. तो शी इज अनु, शी वेंट ऑन अ बीच. तो वहां पे बीच पे तो बहुत गर्मी होती है, सनी होता है. देन ली वेंट्स टू द हिल वेयर इट इज वेरी कोल्ड. सो दिस इज ली. ली इज वेयरिंग वॉर्म क्लोथ्स. एंड द लास्ट इज Zoya बिकॉज शी इज कैरिंग एन अम्ब्रेला एंड इट शोज दैट वेयर the place where she went for the vacation there it rains very heavily. Roz वहाँ पे क्या होती थी? बारिश होती थी. Now different needs different clothes. We wear different kinds of clothes to cover our body. Clothes protect us from rain, heat, cold and insect bite. So everybody knows सबको पता है ना, everybody knows why we need house protect us from last class mein padha tha na, house protect us from heat, cold and rain. In the same way to cover ourselves we need our clothes. We need clothes. Aur clothes bhi hamara jaisa protection hamare house karte wahi cheez hamare clothes bhi karte. They also protect us from rain, heat, cold and also from insects bite. Okay, we choose our clothes according to our need. It could be according to the weather, special days or the work we do. Now, clothes hum apne according choose karte. Agar koi special occasion hota, then we wear special clothes, good clothes. Koi agar hum professional work le jate, agar teachers hain, school jati, to they wear sari or suit or kuch aur. Pata, according to the occasion, we wear the, according to the days, according to the situation, we wear our clothes. We choose the clothes. Now, the clothes of the firefighter protects him. So this is the clothes of firefighter. Firefighter kaun hote? Fireman, jo aag bujhate. Okay. A bride wear and bridegroom wear special dress. Bridegroom shadi pe dula dulan special dress pehnte. When somebody who cooks means a chef wears clean cloth and an apron. Clothes of a scuba diver help him to remain underwater. And a dancer wear a special dress. So dancer bhi sabke kya hote hain? Sabke apne special clothes hote hain. Now, where do we get clothes from now? The main question is, pehla question last class mein jab humne padha tha food ke bare mein, jab humne food chapter kara tha, to first question was, first priority question was, where do we get food from? So we got the answer that we get food from plants and animals. Now yahan pe bhi first priority question hamara kya hai?
वेयर डू वी गेट क्लोथ फ्रॉम, जो ये हम क्लोथ्स पहनते हैं, टी शर्ट शर्ट वट एवर वी आर वेयरिंग, वेयर आर वी गेटिंग फ्रॉम. तो पहला क्वेश्चन आता है वेयर डू वी गेट क्लोथ्स फ्रॉम. क्लोथ्स आर मेड फ्रॉम डिफरेंट मटीरियल्स लाइक कॉटन सिल्क एंड वूल. तो कॉटन वी वेयर इन समर सीजन, सिल्क वी वेयर ऑफन ऑन ओकेजन, एंड वूल वी वेयर इन विंटर्स. सो वी गेट क्लोथ्स आर मेड फ्रॉम थ्री डिफरेंट मटीरियल, कॉटन सिल्क एंड वूल. नाउ वेयर नाउ क्वेश्चन अराइजेस कि हमें कॉटन कहाँ से मिलता है, सिल्क कहाँ से मिलता है, वूल कहाँ से मिलता है. तो कॉटन वी गेट फ्रॉम द कॉटन प्लांट्स. It is cleaned and made into long thin threads. The threads are then made into cotton cloth. We wear light cotton cloths in summer. Now this is a flower of cotton. Then cotton grows और cotton को क्या करते हैं, clean करते हैं और फिर उसको इस तरीके से करते हैं कि long thin threads बन जाए cotton की. And then clothes are made from cotton, that cloth, cotton cloth, और फिर हमें cotton के कपड़े मिलते हैं और हम उन्हें वेयर करते हैं. कुछ लोग सिलवाते हैं, कुछ लोग बने बनाए खरीदते हैं. एंड दोज कॉटन क्लोथ्स वी वेयर इन समर सीजन. नाउ वूल कम फ्रॉम फ्लीस. फ्लीस, व्हाट इज फ्लीस? फ्लीस इज द वूली हेयर शीप हैव ऑन देयर बॉडीज. फ्लीस क्या होते हैं, जो भेड़ के जो बाल होते हैं उसे कहते हैं फ्लीस. जब उसे कट करते हैं फिर उसको एक शेप में लाते हैं. वूल हमें कैमल के हेयर से भी मिलता है, कैमल की फ्लीस से भी मिलता है. Wool also come from the hair of camels and rabbits. Rabbits ki jo skin hoti hai, wo bhi oon hoti hai. Now, it is woven into woolen cloth. Woven means is tarike se weave kari jati hai. Okay? Woven. Pehle usko, uske bhi koi procedures hote hai. Kai procedures ke baad, phir hume kya milta hai? Oon milta hai. Aur oon se hum kya banate hai? Sweaters banate hai. और फिर उसे मार्केट में बेचते हैं. देन वी वेयर दो स्वेटर्स जैकेट्स इन द विंटर सीजन. नाउ सिल्क थ्रेड कम्स फ्रॉम द कुकून्स ऑफ सिल्क वॉर्म. सो दिस इज कॉल्ड कुकून. कुकून ऑफ सिल्क वॉर्म. सिल्क वॉर्म फीड ऑन मलबरी लीव्स. तो मलबरी लीव्स, ये जो लीव्स हैं जिसपे आप कुकून देख सकते हो, डेट इज कॉल्ड मलबरी लीव्स. एंड सिल्क थ्रेड इज वेरी फाइन एंड सॉफ्ट. आपने सिल्क की साड़ी देखी, सिल्क का कपड़ा देखा, दे आर वेरी फाइन, बहुत महीन होता है और बहुत सॉफ्ट कपड़ा होता है. अदर क्लोथ मटीरियल्स कैन बी मेड फ्रॉम मिक्सिंग दीज थ्री मटीरियल. तो बेसिक थ्री मटीरियल्स आर कॉटन, वूल एंड सिल्क. और बाकी के जो मटीरियल्स होते हैं, जो हमें और भी मटीरियल्स मिलते हैं, वो कौन से होते हैं? आपको पता है कौन से मटीरियल्स होते हैं हमारे पास? वो मटीरियल्स होते हैं जो इन सब चीजों का मिक्सचर होता है. ठीक है, मिक्सचर बना के हम और भी मटेरियल्स क्रिएट कर सकते हैं. लाइक नायलॉन थ्रेड इज कॉटन मिक्स विद अ स्ट्रॉन्ग थ्रेड लाइक नायलॉन, और सिल्क मिक्स विद नायलॉन थ्रेड आर सम एग्जांपल. तो नायलॉन को कॉटन से मिक्स कर दो, कॉटन को नायलॉन को सिल्क से मिक्स कर दो. तो दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ मिक्सचर्स वी मिक्स एंड मेक अ न्यू मटीरियल. During the rainy season, we wear rain coats and gum boots which protect us from the rain. They are made of rubber which comes from the rubber tree. Now, rubber, we get rubber also we get from rubber tree. So, in rainy season, we wear rain coats and gum boots which protect us from rain. They protect us from rain. Next is let us meet some people who help in making cloth. Now there are some people who help in making cloth. Like कुछ लोग होते थे ना जो food बनाने में help करते थे, ऐसे ही कुछ लोग हैं जो cloth बनाने में भी help करते. Like farmer grows cotton plants. Farmer grows cotton plants. Then shepherd rears the sheep for wool. Rears means उसके बाल झाड़ते हैं. शीप के बाल क्या करते हैं? झाड़ते हैं. कौन झाड़ते हैं? जो शेपर्ड होता है, जो भेड़ों को चराता है. देन वीवर वीव्स द क्लोथ्स. वीवर मींस व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वीवर? हु पुट्स थ्रेड टुगेदर टू मेक अ क्लॉथ. पुट्स टुगेदर टू मेक अ क्लॉथ, दिस इज अ वीविंग मशीन. द शॉपकीपर सेल्स द क्लॉथ एंड द टेलर स्टिचेस द क्लॉथ टू मेक क्लोथ्स.
ना शॉपकीपर क्या होता है, जब ये लोग सब बनाते हैं प्रोसीजर करते हैं, शॉपकीपर हमारा क्या करता है, उसी कपड़े को बेचता है, उसे हम खरीदते हैं और फिर हम उसे टेलर को दे देते हैं, किस लिए, सिलने के लिए। कलरफुल क्लोथ्स फ्रॉम इंडियन। नाउ इंडियन पीपल वेयर डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लोथ्स। वी नो दैट पीपल वेयर क्लोथ्स अकॉर्डिंग टू द प्लेसेस दे लिव। लुक एट दीज पिक्चर्स, दे शो चिल्ड्रन फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया वेयरिंग डिफरेंट काइंड ऑफ क्लोथ्स। विच ऑफ दीज हैव यू सीन, कैन यू नेम मैनी ऑफ दीज। नाउ इंडिया में आपको पता है ना, हर टाइप के लोग रहते हैं। इंडिया इज अ वेरी फुल कलरफुल कंट्री, तो यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग रहते हैं, और अलग अलग टाइप के जब लोग रहते हैं तो अलग अलग टाइप के क्लोथ्स भी पहनते हैं। लाइक इन राजस्थान घाघरा चोली पहनते हैं, वेस्ट बंगाल में धोती कुर्ता एंड साड़ी लाइक दिस, ओके। केरला दे वेयर लुंगी एंड धोती, दे वेयर लुंगी एंड शर्ट। देन इन महाराष्ट्र दे वेयर धोती, इन पंजाब दे वेयर कुर्ता पैजामा और दे वेयर द अटायर लाइक दिस सलवार सूट, एंड इन कश्मीर अटायर यानी कि जो कश्मीर के लोग इस टाइप के क्लोथ्स को वेयर करते हैं। नाउ क्लोथ्स अराउंड द वर्ल्ड, सो दिस टाइप ऑफ क्लोथ्स आर बीइंग वेयर बाय जापानीज, दिस टाइप ऑफ क्लोथ इज बीइंग वेयर बाय चाइनीज, दिस टाइप ऑफ ड्रेस इज कॉल्ड किट, विच इज बी ये किट कहलाती है, ये ड्रेस क्या कहलाती है, किट। किट क्या है, किट पहनी जाती है स्कॉटलैंड में, चियोन चियोंग सैम पहना जाता है चाइना में, किमोनोज इज वेयर्ड इन जापान। नाउ कोरियन ड्रेस कॉल्ड हैनबॉक, दिस ड्रेस इज कॉल्ड हैनबॉक, इज वेयर्ड इन कोरिया। सारफान इज वेयर्ड इन रशिया। देन जेफाबला इज वेयर्ड इन साउथ अरेबिया। सो दीज आर डिफरेंट क्लोथ्स वी वेयर। वर्ल्ड में कई सारी जगहें जहाँ होती हैं वहां पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लोथ्स पहने जाते हैं। नाउ केयरिंग फॉर क्लोथ्स, नाउ व्हाट वी डू, हाउ वी टेक केयर ऑफ आर क्लोथ्स। वी ऑल लव ब्राइट एंड कलरफुल क्लोथ्स, बट वी शुड ऑल्सो लर्न टू टेक केयर ऑफ आर क्लोथ्स। तो हमें क्लोथ्स को कैसे करना चाहिए, फोल्ड करना चाहिए नीटली। देन डू नॉट वॉश वेन दे आर डर्टी, ऐसा नहीं है, वॉश वेन दे आर डर्टी। एंड आयरन, डू नॉट आयरन कॉटन, कॉटन क्लोथ्स को बहुत ज्यादा आयरन नहीं करना होता, आयरन करते हैं बट बहुत कम। अगर आप ज्यादा आयरन करोगे तो दे विल गेट क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे। नेवर स्क्रिबल, स्क्रिबल मतलब ऐसे मुचड़ मुचड़ के नहीं करना है। स्क्रिबल ऑन योर फ्रेंड स्कूल ड्रेस, नो स्क्रिबल नहीं करना है हमें। स्क्रिबल मतलब हमें क्लोथ्स पे कुछ लिखना नहीं है। देन अपने कपड़ों को हमें ड्राई करना है, धोके ड्राई करके फोल्ड करके नीटली कबर्ड में रखना है, ओके। सो दिस वाज आवर चैप्टर टुडे, क्लोथ्स वी वेयर। नाउ लेट्स कम टू द एक्सरसाइज पोर्शन। टिक द करेक्ट आंसर। वी वेयर वुलन क्लोथ्स और कॉटन क्लोथ्स इन विंटर। वी वेयर वुलन क्लोथ्स इन विंटर। सिल्क इज वेरी फाइन, नॉट वूल इज वेरी फाइन। नाइलॉन इज मिक्स विथ कॉटन, इट इज नेवर मिक्स विथ रबर टू मेक अ क्लॉथ, इट इज ऑलवेज मिक्स विथ कॉटन टू मेक अ क्लॉथ। वी शुड अभी हमने यहां पढ़ा था ना, वी शुड नॉट आयरन और वी शुड आयरन, वी शुड आयरन आर कॉटन क्लॉथ। क्लोथ्स प्रोटेक्ट अस फ्रॉम इंसेक्ट बाइट, दे नेवर प्रोटेक्ट अस फ्रॉम एनिमल बाइट, दे ऑलवेज प्रोटेक्ट अस फ्रॉम इंसेक्ट बाइट। क्लोथ्स किससे प्रोटेक्ट करते हैं हमें, कीड़े की जो बाइट होती है उससे प्रोटेक्ट करते हैं, एनिमल की बाइट से नहीं प्रोटेक्ट करते हैं। नाउ नेक्स्ट इज टू एनिमल्स दैट गिव्स अस वूल, तो व्हाट आर द टू एनिमल्स, फिल इन द ब्लैंक, शीप एंड कैमल। अ डैश स्टिचेस आर क्लोथ्स, हु स्टिचेस आर क्लोथ्स, हमारे क्लोथ्स कौन सिलता है, टेलर।
वी चूज आर क्लोथ्स अकॉर्डिंग टू आर नीड. हम अपने जरूरत के हिसाब से अपने क्लोथ्स को चूज करते हैं ना. जिस दिन हमें जो पहनना होता है, अगर हमें स्कूल जाना है तो हम स्कूल ड्रेस पहनेंगे, हमें पार्टी जाना है तो पार्टी ड्रेस पहनेंगे ना, ऐसी तो पहनते हैं हम ड्रेस. नेक्स्ट इज वी वेयर डैश क्लोथ्स इन समर. कौन से क्लोथ्स पहनते हैं हम? कॉटन क्लोथ्स. We wear dash clothes in winter. We wear woolen clothes in winter. Now, next is say yes or no. We look smart in clean and ironed clothes. Yes, obviously, we look smart. हम smart दिखते ना, अच्छे दिखते ना, जब हम अच्छे से iron करे हुए clean clothes पहनते. So we look smart. Silk worm gives us wool. No. Who gives us wool? Sheep and camel or rabbit. We get wool from cotton clothes. This is also no. We get wool. We get cotton from cotton plants. Wool from sheep, camel and wool, and rabbit. A tailor weaves cloth. Yes. A tailor weaves cloth. All people in India wear similar clothes. No, all people in India wear different clothes. Now, let's discuss the question. Why do we wear clothes? Why do we wear clothes? We wear clothes because it protects us from heat, cold, rain and insects bite. Okay? Now, what are the different materials we use to make clothes? What are the different materials? Cotton, silk and wool are the different materials. What do we get from sheep, hair of camels and rabbit? What do we get? We get wool from all these three things. All these three animals. We get wool from sheep, rabbit and hair of camel. What do we get from the cocoons of silkworm? What do we get? We get silk from cocoons of silkworm. Who are the people who help us making clothes? Who are the people? Who are the people? There are many people. First is, agar cotton, farmer grows cotton, shepherd takes out the wool, then weaver weaves the cloth, shopkeeper sells the cloth, and last is tailor. So there are five people who help in making clothes. Okay? So that's all for today's class. We'll meet you soon in the next class. Bye bye and take care.